لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله لا سيما بقية الله ولعنة الله على أعدائهم عاد الله من يومنا هذا إلى لقاء الله. أما بعد، فقد قال الله في كتاب حكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون. اللهم صل على محمد وآل محمد. امام زمان کو مولا متقیان کی ولادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور تمام مومنین کو. یہ جو سلسلہ جو جاری ہے سورہ بقرہ کا، آج میں نے 219 آیت پڑھنے کا شرف حاصل کیا، اور اس کا ترجمہ اس طرح سے کہ یہ تم سے شراب اور جوئے کے بارے میں دریافت کرتے ہیں، کہہ دو کہ اس میں گناہ بڑھے ہیں، وہ لوگوں کے چند فائدے بھی ہیں اور اس میں گناہ فائدوں سے زیادہ ہیں. شراب کے بارے میں جو اور جوئے کے بارے میں جو آیت آئی ہے، اس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے اندر گناہ زیادہ ہے. لوگوں کے فائدے ہیں لیکن چند ہیں، لیکن جو گناہ ہے فائدے سے بہت کہیں زیادہ ہے. یس الون کا انل خمری، خمری جو لفظ آیا ہے وہ ہے خمار سے. خمار مطلب حجاب، حجاب کورنگ، پردہ پڑنا، اس سے خمار سے خمر بنا ہے. جب پردہ کہاں پہ پڑتا ہے؟ عقل پہ پڑتا ہے. جب عقل پہ پردہ پڑتا ہے تو انسان انٹاکسیکیٹ ہو کے انٹاکسیکیشن کی حالت میں آ جاتا ہے، مدہوشی کی. اس کو اس لیے اس کا نام پڑا ہے خمر، کیونکہ جب آپ شراب پیتے ہیں، جو بھی کوئی شراب پیتا ہے، استغفر اللہ ربی واسع، جو شخص شراب پیتا ہے تو اس کی عقل ضائع ہو جاتی ہے، برائی اور بھلائی کا تمیز چلے جاتا ہے. اور میسر جو آیا ہے جوئے کے لیے، وہ بنا ہے یسر سے. یسر مطلب آسانی، یسر سے میسر بنا ہے، کیونکہ جوئے کے اندر آدمی آسانی سے پیسہ لینا چاہتا ہے، اس سے بنا ہے میسر، یسر سے. تو اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے گا یس الون کا انل خمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر و منافع للناس و اسمہما اکبر من نفعہما. تو فائدے کیا ہیں اس میں؟ فائدہ یہ ہے کہ چھوڑے وہ جو فائدے ہیں لوگوں کے، وہ یہ ہے کہ جو آمدنی حاصل ہوتی ہے، اکانومک گروتھ ہوتی ہے، جو بھی شراب بیچتا ہے اس کو جو پیسہ جو ملتا ہے وہ اس کا فائدہ ہے، چند فائدے ہیں. اور نقصان جو ہے کافی بڑے ہیں. نقصان کی یہ حالت ہے کہ روح کا نقصان، بدن کا نقصان، ہیلتھ کا نقصان، ہر طریقے کا جو نقصان ہے بیان کے باہر ہے. مطلب کہ کسی شخص نے فرمایا کہ اگر یہ یہاں پر انگور کی کھیتی بند کر دی جائے، اگر انگور کی کھیتی بند کر دی جائے تو آدھے اسپتال اور مینٹل ہاسپٹل بند کرنے پڑیں. 30% جو کرائم ہوتے ہیں یہ گیملنگ سے ہوتے ہیں، 30% کرائم. کئی ملکوں میں جیسے کہ امریکہ اور رشیا کے اندر، جرمنی کے اندر
ये गेमलिंग बैन है, लीगली बैन है, चंद स्टेट को छोड़ के बैन है। क्यों बैन करी इन लोगों ने, हालांकि इनके कोई मजहबी ताल्लुक नहीं है, क्योंकि उनको इससे जाहिर है कि इससे नुकसान काफ़ी ज़्यादा है। जो क्राइम्स जो होते हैं, जो जहाँ भी गेमलिंग है वहाँ पर सब तरह की बुराइयाँ आती हैं। इसी तरह शराब का है कि शराब से जो नुकसान होते हैं, जो कि बदन को मतलब कि जैसे कि आधे अस्पताल बंद हो जाए, और मतलब जिस तरह की जो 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 के नुकसानात हैं, लिवर पूरी पूरा आर्गन जो बॉडी के सर जो जो आर्गन है सब ज़ाया हो जाते हैं। ये डिटेल इसका वक्त नहीं, लेकिन बस बस सोच लेंगे अस्पताल बंद हो जाएंगे मतलब बड़ी बात है, साइकेट्रिक और रेगुलर अस्पताल भी। तो ये हक है, आजकल जो रिसर्च है वही बता रही है कि अल्कोहलिज्म से जो कि दूसरा या तीसरा काजा है मतलब वर्ल्ड लेवल पे कैंसर और हार्ट के बाद के, जिसमें कि इतना डैमेज होता है बॉडी को, फिर रूह का डैमेज तो अलग ही है। जो नुकसानात हैं इंसान को हक और बात में फ़र्क नहीं मालूम पड़ता। तो रसूल अकरम की हदीस है कि जो शख्स वो जो के अंगूर बोए, अंगूर के दरख्त की हिफाजत करे और अंगूर के रस को निकाले और जो उसको पिए और जो उसको सर करे दे किसी को और जो लेके जाए और जिसके पास लेके जाए और जो उसको बेचे और जो उसको ख़रीदे और जो उसके पैसे से अपनी रोज़ी हासिल करे, उन सब पर खुदा की लानत है। छठे इमाम की हदीस है, अल्लाहुम्म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस शख्स पर लानत है जो उस टेबल पे बैठे जहाँ पर के लोग शराब पी रहे हैं, जो जो बैठा हुआ है उस पर भी लानत है, हालांकि पी नहीं रहा है उस टेबल पे, उस तक पे लानत है। ये हालत है इतनी, क्योंकि इससे हक और बातिल की का जो सेंस है वो ज़ाया हो जाता है। दुरूद पढ़ो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिह मुहम्मद। व यसअलूनका माज़ा युनफिकून कुलिल अफ कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयाती लअल्लकुम ततफक्करून। और ये तुमसे पूछते हैं कि कैसा माल खर्च करें, कैदों के जो ज़रूरत से ज़्यादा हो, इस तरीके से खुदा तुम्हारे लिए अपनी आयतें खोलकर बयान करता ताकि तुम फिक्र करो। अफ़ा किसको कहते हैं, बख्शिश को कहते हैं, मॉडरेशन को भी बोलते हैं अफ़ा, कुलिल अफ़ा मॉडरेशन को बोलते हैं। अफ़ा का एक मायने जो सबसे अच्छी चीज़ हो उसको भी अफ़ा कहते हैं, लेकिन जो यहाँ मतलब लिया गया अफ़ा का वह है ज़रूरत से ज़्यादा। तो ये पूछते हैं कि ये तुमसे ये दरियाफ़ करते हैं कि खुदा के राह में क्या खर्च करें, कुलिल अफ़ा का कह दो कि जो ज़रूरत से ज़्यादा हो, जो ज़रूरत से ज़्यादा हो। इस तरीके से खुदा अपनी आयतें खोल खोल के बयान करता है ताकि तुम गौर व फिक्र करो। जी हाँ, तो ना तो इस तरह से दे दो, इस तरह से दे दो कि कुछ भी नहीं बचे, ज़रूरत से ज़्यादा वो दे दो, पूरा पूरा देखिए मत बैठ जाओ, या कंजूस होकर बैठ जाओ। एक बीच का रास्ता है, जो भी ज़रूरत से ज़्यादा हो आप दे दो अल्लाह की राह में, वो आप दे दें। फिर दुनिया वाल आखरत, आगे आया आज चली फिर दुनिया वाल आखरत, दुनिया और आखरत में आगे आया जो चली फिर दुनिया आखरत, फिर दुनिया आखर यानी दुनिया और आखरत में, क्या दुनिया और आखरत में? तो ये तफसीर में बयान कराएगा, जो अभी जो माल की बात हो रही थी, यसअलून का माज़ा युनफिकून, उसकी बारे में अल्लाह कह रहा है ताकि तुम जो माल तुमने खर्च करा है, ये तुम जो खर्च कर रहे हो उसमें दुनिया की बातों पर गौर करो और आखरत की बातों पर गौर करो, कि दुनिया आखरत की खेती है, दुनिया में आप नेक अमल करें यानी खुदा के नाम में पैसा खर्च करें, नेकूकारी इख्तियार करें ताकि आपकी आखरत संवरे। फिर दुनिया आखरत, यसअलूनका अनिल यतामा कुल इस्लाहुल खैर व इन तु खालतहुम फ इख्वानकुम वल्लाहु यअमलु मिनल मुफ्सदी मिनल मुस्लिह वलाउ शाह अल्लाह लअनतुम इन अल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। दुरूद पढ़ो अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक बार और पढ़ता हूँ, वह यस अनुका
अनिल यतामा कुल इस्लाहुल खैर व इन तु खालित हूँ फ़ैखवानकुम वल्लाहु यामलुल मुफ़सिद मिनल मुस्लिह वलौ शा अल्लाहु लअनतुम लअनतकुम इन्नल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम। और ये तुमसे यतीमों के बारे में सवाल करते हैं, कह दो कि उनकी इस्लाह करना एक नेक काम है। कुल इस्लाहुल खैर, कह दो कि उनकी इस्लाह करना या उनकी हालत की दुरुस्ती करना एक नेक काम है। वह इन तु खालित हूँ फ इख्वानुकुम, अगर तुम उनके साथ मिलजुल के रहना चाहते हो तो वो तुम्हारे भाई हैं। वल्लाहु यामलु मिनल मुफ़सिद मिनल मुस्लिह, खुदा फसाद करने को भी जानता है और इस्लाह करने वालों को जानता है। वल्लाहु शाह अल्लाह लअनतकुम, और खुदा चाहता तो तुम्हारे लिए मुश्किल पैदा कर देता। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक खुदा ज़बरदस्त और हिकमत वाला है। इसकी तफसीर इस तरह बयान करी गई है कि यस अनुगा अनिल यतामा, ये तुमसे यतीमों बारे में दरियाफ़ करते हैं। कुल इस्लाहुल खैर, उनकी इस्लाह करना खैर है, उनकी दुरुस्ती करना खैर है। हुआ यह था कि जब आयतें पहले नाजिल हुई थी तो उसके अंदर सख्त आयतें आ गई थी यतीमों के बारे में, सूरह मायदा में कि तुमने अगर यतीम का माल खाया तो पेट में आग भरी दोजख की, तो लोग डर गए थे। तो लोग बाग यतीमों से पीछा छुड़ाना शुरू कर दिया था, सोचते थे कि हम अजाब में नहीं फंस जाए। तो उन्होंने अपने बर्तन भी अलग कर दिए थे, यतीमों को रखना भी बंद कर दिया था, डर गए थे ना कहीं हमसे कुछ गलती नहीं हो के हम अजाब में गिरफ्तार नहीं हो जाएं। तो अल्लाह सुब्हान अल्लाह कुल इस्लाहुल खैर, कह दो उनकी इस्लाह करना खैर है, अच्छा काम है, डरो मत। व इन तु खालितुहुम फ़इख्वानुकुम, अगर तुम उनके साथ मिलजुल के रहना चाहते हो तो तुम्हारे भाई हैं। हो मिलजुल के रहना मतलब क्या, पैसे को साथ में रखना, डरो मत पैसे को मिला के। बस ये है कि तुमने पैसा मिला के रखे तो कोई बात नहीं, लेकिन उनका माल ना खाओ, उनके साथ रहो। फ़इख्वानुकुम, वो तुम्हारे भाई हैं। अल्लाह ताला ने रिश्ता बताया कि हालांकि वो गरीब हैं और कमज़ोर हैं, हो सकता है आप अमीर हो, आप मिलके रहो, उनकी इस्लाह भी करो, लेकिन मिलजुल के रहो तो तुम्हारा उनका रिश्ता भाई का है। वल्लाहु यअमलु मुफ़सिद मिनल मुस्लिह, खुदा तुम्हें से मुफ़सिदों को जानता है जो फसाद करेंगे, जो माल खा जाएंगे, और जो इस्लाह करने वाले उनको भी जानता है। वल्लाहु शाला लअनतुकुम, खुदा चाहता तो तुम्हारे लिए मुश्किल पैदा कर देता, यानी मैं ऐसी आयतें भेज देता कि तुम रह भी नहीं, मतलब तुम्हारे लिए और मुश्किल पैदा करता था यतीम के बारे में, लेकिन मैंने नहीं करा, आसानी रखी है, तुम रहो उनके साथ। इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक खुदा ज़बरदस्त और हिकमत वाला है। दुरूद पढ़ दें, अल्लाह तनकहुल मुशरिकात हत्ता यूमिन वल अमतुम मोमिनतुम मिन खैरिम मिन मुशरिकतिम लव आजबतकुम, मुशरिक औरतों से निकाह ना करो जब तक के वो ईमान न लाएं, और मुशरिक लोंडी मुशरिक और मोमिन लोंडी मुशरिक औरत से कहीं बेहतर है, ख्वाह तुम्हें कितनी अच्छी लगे। वला तुनकहुल मुशरिकीना हत्ता यूमिनू वल अब्दुम मोमिनुम खैरुम मिम मुशरिकीन लव अजबकुम, उलाय का यदऊन इलन नारी वल्लाह यदऊ इलल जन्नती उल मगफरत बि इदनी वयुबिन्नु आयतिल्ली नासी लअल्लहुम यतदक्करून, और मुशरिक मर्द को अपनी औरतों को ज़ौजियत में न दो जब तक कि वो ईमान न ले आए, और मोमिन गुलाम मुशरिक मर्द से बेहतर है, ख्वाह तुम्हें कितनी अच्छा लगे। ये तुम्हें दोज़ख की तरफ बुलाते हैं और खुदा तुम्हें बहिश्त और अपनी बख्शिश की तरफ बुलाता है। और इस तरह से खुदा अपनी आयतें खोलकर बयान करता है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। तर्जुमा समझ में आ गया, इसका बैकग्राउंड क्या है। एक शख्स था, उसका नाम था मरथद, वो रसूल अकरम टाइम उसकी जब इस्लाम लाने से पहले वो एक औरत थी बड़ी खूबसूरत,
मुशरिक औरत थी, उसका नाम था अनग, तो उसके ताल्लुकात थे। जब इस्लाम ले आया तो उस औरत ने कहा, अनग ने कहा कि तुम मुझसे अभी भी ताल्लुकात रखो। तो उसने कहा कि मैं तो नहीं रख सकता। तो कहा कि तुम फिर उनसे शादी कर लो, वो मुशरिक थी। तो कहा मैं रसूल अकरम से पूछ के आता हूँ। तो रसूल अकरम के पास आया तो आयत नाजिल हुई कि भले ही मुशरिक औरतें तुम्हें कितनी अच्छी लगें, जब तक ईमान न लाएं इनसे निकाह ना करो, उससे बेहतर है एक मोमिन लौंडी है, उससे बेहतर है एक मोमिन लौंडी है। तो उसकी क्या वजह है? और इसी तरीके से अपनी औरतों को मुशरिक मर्द की जोजियत में ना दो, उससे बेहतर मोमिन गुलाम है, भले वो कितना अच्छा लगे। उसकी वजह क्या है? अगर शादी हुई तो जो औलाद जो पैदा होगी वो एक अजीब औलाद पैदा होगी। वो जब उसकी मुशरिक माँ या मुशरिक वालिद उसकी परवरिश करेंगे तो वो सही इस्लाम पे नहीं चलेंगे। तो अल्लाह सुब्हान चाहता है कि एक समाज का जो एक वो है, एक जो तरबियत जो होती है घर की तरबियत, वो इस्लामी तरबियत होना चाहती चाहिए। दुरूद पढ़ता है यस अलून का अनिल महीद महीद कुल हुआ अदन। ये तुमसे हैस के बारे में दरियाफ करते हैं, कह दो को वो एक तकलीफ है, कह दो को वो एक तकलीफ है। अब मैं इस आयत को हिस्सों में पढ़ता हूँ इंशाल्लाह। तकलीफ क्यों है हैस, तकलीफ क्यों है हैस में क्या होता है कि जब औरत का जो हैस होता है तो एक अगर उस दौरान में मियाँ बीबी की मुबाशरत हो तो उसमें बीमारियों के फैलने का अंदेशा है। दूसरा क्या है कि हो सकता है कि मर्द को औरत से एक तरह से एक नफरत सी पैदा हो जाए, जिस तरीके से गंदगी का जो जाहिर होती है औरत के जिस्म से। तो अल्लाह ताला का कुल हुआ अज़न, ये एक तरह की तकलीफ है। फातुज़िलु निसाई फिल माहिदी महीसी वला तकरब हुन्ना हत्ता यतहुर फैज़ा ततर हुन्ना फत्तु हुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाह युहब्बुल तवाबीना व युहब्बुल मुतत्तहरीन। एक बार ऊपर से पढ़ देता हूँ। फातुज़िलु निसा फिल महीदी वला तकरब हुन्ना फ़ैज़ा ततरना फत्तु हुन्ना मिन हैसु अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाह युहब्बु तवाबीना युहब्बुल मुतत्तहरीन। दुरूद पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तो तुम अय्याम हैज़ में औरतों से किनारा कशी कर लो, और जब तक ना उनके पास, जब तक के वो पाक ना हो जाए, और जब वो पाक हो जाए तो इस तरीके से बचाओ जिस तरीके से खुदा ने तुमको हुक्म दिया है। बेशक खुदा तोबा करने वालों को और पाक साफ रहने वालों को दोष रखता है। तो उस वक्त के यहूद जो ऐसे थे वो कहते थे कि जब औरत हैज में हो तो ना तो उसके कमरे में आप रहो, न उसके साथ बैठ के खाना खाओ, न उसके बिस्तर में सो। वो एक तरह की एक एक्सट्रीम में पहुंच चुके थे, और मुशरिक भी इसी तरह की हरकतें किया करते थे। और ईसाई दूसरी एक्सट्रीम पे थे, वो कहते थे नहीं हैज हो या ना हो औरत के पास आप जा सकते हो, मुबाशरत भी कर सकते। तो इस्लाम ने एक बीच का रास्ता बताया कि जब हैज के दौरान जो एक तकलीफ है तो औरतों से किनारा कशी करो, और जब पाक साफ हो जाए तो उनके पास जाओ जिस तरीके से खुदा ने हुक्म दिया है। अब खुदा ने हुक्म क्या दिया है? यही कि जब औरत पाक हो जाए तो उसके पास फिर आप मुबाशरत करो, और मुबाशरत आगे से करो, पीछे की तरफ से ना करो, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है, मैंने हैसु अमरकुमुल्लाह, जिस तरह से खुदा ने हुक्म दिया उसी तरह से जाओ। इन हैसु अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बु तवाबीना व युहिब्बुल मुतत्तहरीन। यह आयत बड़ी नाजुक है, क्योंकि इसमें जो एक ख़ास जो एक अल्लाह ने जज्बा दिया है मोहब्बत का और मियाँ बीवी के खिंचाव का
और शहवत का जो जज्बा दिया उसमें अल्लाह सुब्हान तआला कहता है, अल्लाह तआला कहता है कि तौबा अख्तियार करो, यहबिल तवाबीना और यहबिल मुतताहिरीन, तौबा करें इंसान। इस आयत में ख़ास उसे तवाबीन का जिक्र क्यों किया गया है, क्योंकि हो सकता है किसी ने गुनाह करा हो, मुबारशत में गुनाह करा हो, कुछ मकरूह हराम करा हो, अल्लाह ताला कहता है अगर तुम्हें इस बात का एहसास हो तो पहले तुम उसका एहसास करो कि तुमने गुनाह करा है, फिर उसके लिए आप फिर उसके बाद आप अल्लाह से माफ़ी मांगो, फिर उसके बाद आप वो अमल न करें। इसलिए अल्लाह ने तवाबीन का जिक्र करा, मुतताहिरीन का जिक्र करा, जो पाक साफ रहते हैं। पाक साफ जो रहते हैं वो कौन वो लोग होते हैं जो कि गुनाह ना करें, ये नहीं कि सिर्फ बदन से पास हो गए, दुरूद पढ़ दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। निसाकुम हरसुलकुम फत्तु हरसुकुम अन्ना शित्तुम व क़द्दिमू ली अन्फुसिकुम वत्तकुल्लाह व अलमू अन्नकुम मुलाकुहू व बशरिल मोमिनीन। तुम्हारी औरतें तुम्हारी कहती हैं, उनमें तुम जब चाहो जाओ, तुम जब चाहो जाओ। अब ये तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, उनमें जब तुम चाहो जाओ, ये बड़े नाजुक आयत है। खेती जो होती है अल्लाह सुब्हान तआला ने कहा औरत को खेती जो बयान करा है तो उसमें उसकी इज्जत है, क्योंकि खेती जो इंसान की होती है अगर खेती नहीं हो तो इंसानियत ख़त्म हो जाए। अल्लाह ताला ने इज्जत दी औरत को, कभी कहा औरत को खेती कह दिया, नहीं, इज्जत है। और इंसान की पैदावार की निशानी है कि इंसानियत की जो बका है वो औरत से है, आदमी काश्कार है, मनी बीज है, वो औरत खेती है, इस तरीके से इंसानियत की बका है। जब उसको खेती कहा गया तो अपनी खेती में जब चाहो जाओ, फत्तु हर्सुकुम अन्नाशित तुम, तो अपनी खेती में जब चाहो जाओ। किसी ने मानने लगा कि जैसे चाहो जाओ, वो गलत है। एलएलबेद ने ये कहा कि जैसे नहीं, वो जैसे नहीं है, वो जब चाहो जाओ, फर्क हो गया दोनों में। बड़ी नाजुक आयत है खेती। तो किसी ने इमाम से पूछा कि कहाँ से जाएं, मुबाशरत कैसे होगा, कि आगे से होगा, आगे से क्यों, कहा खेती आगे से पैदा होती, पीछे से पैदा नहीं होती है। और अन्ना शित्तुम से मतलब है कि आप जब चाहो जाओ, और आयत को इस तरह वाज़ा किया जब चाहो जाओ और जिस तरकीब से चाहो जाओ, लेकिन पीछे से ना जाओ क्योंकि उसमें खेती पैदा नहीं होती है। अब पीछे से जाने में हराम है कि नहीं, ये सवाल आप अपनी मर्जी से पूछे हैं, क्योंकि अलग अलग मर्जी की अलग अलग अपने ओपिनियंस हैं। लेकिन जो ज़्यादातर जो ओपिनियन यही हैं कि आप बेहतर है कि आप अपनी खेती में आगे से जाएं, एक दुरूद पढ़ दें। इसके बाद आयत बड़ी नाजुक हो जाती है, वत्तकुल्लाह, अल्लाह ने कहा तुम तकवा इख्तियार करो, वालमु अन्नकुम मुलाकू, जान लो कि तुमको उससे मुलाकात करना है। वो बशरिल मोमिनीन, ओ मोमिन को बशारत सुना दो, क्योंकि ये आयतें बड़ी नाजुक हैं, ये आयतें बड़ी नाजुक हैं। उससे पहले क्या अल्लाह ने कहा था, वक़द्दमुली अनफुसिकुम, जो कुछ तुम आगे भेजोगे अपने आगे नेकी भेजते रहो, वक़द्दमुली अनफुसिकुम वत्तकुल्लाह वालमु अन्नकुम मुलाकू बशरिल मोमिनीन। ये आयतें इतनी नाजुक है ना, तो अल्लाह सुब्हान तआला और नाजुक बनाया है, क्योंकि तुम आगे भेजोगे नेकी भेजते रहो, तक़वा इख्तियार करते रहो, और तुमको उससे मुलाकात करना है, वो मोमिनों को खुशखबरी सुना दो, दुरूद पढ़ दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वला तजुलुल्लाह उर्दतन लि ईमानिकुम अन तबरु व तत्तकु व तुसलहु बैनन नास वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खुदा के नाम को अपनी कसमों से इस तरह का निशाना न बनाना, खुदा के नाम को अपनी कसमों से इस तरह से निशाना न बनाना
कि लोगों में नेकी करने से और तकवा से और सुलह से रोको। इसका तर्जुमा ये दुरुस्त पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इस आयत का बैकग्राउंड ये है कि एक रसूल अकरम के सहाबी थे, उनका नाम था अब्दुल्ला इब्न रवा। तो उनकी बेटी मुर्दावाद में कुछ झगड़ा हो गया, तो उन्होंने कह दिया, उन्होंने खुदा की कसम खाई कि मैं अपनी बेटी और दामाद के झगड़े में बीच में नहीं बोलूँगा। तो आयत नाजिल हुई थी, अल्लाह सुब्हान ने फरमाया कि खुदा के नाम को इस बात का निशाना ना बनाना कसमें खा खा के मैं लोगों में नेकी से तकवे से और सुलह से रोकूं। मतलब अल्लाह के नाम को इस तरह से निशाना ना बनाओ कि लोगों में नेकी नहीं करो। अल्लाह ताला ने इसका मना करा। और छठे इमाम फरमाते हैं कि खुदा की कसम ना खाओ भले ही तुम सही हो या गलत हो। जैसे लोग बाद बाद में कहते हैं वल्लाह वल्लाह, ये गलत है। इस तरह से वल्लाह वल्लाह कहना गलत बात है। कसम आप खा ही नहीं सकते जब तक के आप किसी कोर्ट में नहीं हो, जूरिस की ऑफिस में, और आपको ज़रूरी कसम खाना वो बात अलग है, वरना आप कसम नहीं खाते फिर हैं। जब मजबूरी में जो होता ना, जब कोर्ट, जो इस्लामिक कोर्ट में आप खड़े हैं और आपके पास कोई गवाही नहीं तो आप कसम खाते हैं, वो बात अलग है। वरना अल्लाह सुब्हान अल्लाह ने मना कर, छठी मान हदीस है, सही हुआ गलत आप कसम नहीं खा, एक दुरूद पढ़ दें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। आयत और आगे चलती है, ला युखाज़िकुम अल्लाहु बिल लग़्वि फ़ी ऐमानिकुम वला युखाज़िकुम बिमा कसबत क़ुलूबुकुम वल्लाहु ग़फ़ूरुन हलीम। खुदा तुमसे लग़्व कसमों का को गिरफ्त में न लेगा, लेकिन जो कुछ तुम्हारे दिल ने कमाया होगा उसकी गिरफ्त लेगा, वो खुदा बख्शने वाला और बुर्दबार है। तो इसका क्या मतलब हुआ? कसमें दो तरह की होती है, एक तो होती है ला युखाज़िकुम अल्लाह बिल लग़्वि फ़ी ईमानिकुम, लव कसम खाओगे अल्लाह उसके आपसे पुरसिश नहीं करेगा। लव कसम क्या होती है? क्या गुस्से में कह दिया आपने कुछ, गुस्से में बोले या आदतन कुछ कसम खा ली, तो अल्लाह ताला उसकी पुरसिश न करेगा। वल्ला की यू आखज़कुम बीमा कसबत क़ुलूबुकुम, लेकिन जो कुछ तुम्हारे दिल ने जो कमाया उसकी तुमसे गिरफ्त करेगा। यानी आपने वाकई में कसम खाई है दिमाग को सही रख के, फिर उसकी पुरसिश होने वाली है कि तुमने कसम क्यों खाई। और अगर आपने उसको कसम को तोड़ा है तो उसका कफ़ारा है, या तो आप 10 मोहताज को खिलाएं खाना खिलाएं, या 10 मोहताज को कपड़े पहनाएं, या एक गुलाम आज़ाद करें अगर आपने कसम खा ली है। जैसे लोग खा लेते हैं कसम, कह दिया कि मैं कल से स्मोकिंग बंद कर दूंगा, कसम खा ली, फिर उसके बाद टूट गया, तो एक कफ़ार है, दुरूद पढ़ते हैं। للذين يؤذون من نسائهم एक बार और पढ़ो, للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاعوا فإن الله غفور رحيم। जो लोग अपनी औरतों के पास न जाने की कसम खा लें तो उनको 4 महीने की मोहलत है, उनको 4 महीने की मोहलत है, और अगर बाज आ जाएं तो खुदा बख्शने वाला और रहम करने वाला है। ये तरीक़ा मुशरिकीन करते थे कि बीवी को तलाक नहीं देते थे, कहते थे मैं तेरे पास नहीं जाऊंगा, जमा नहीं करूंगा। तो मुसलमानों में भी ये तरीका शुरू हो गया था कि मैं जमा नहीं करूंगा, रहूंगा था शादी में लेकिन कोई ताल्लुकात नहीं। तो अल्लाह सुब्हान ताला ने इसमें हुक्म दिया कि जो लोग इस तरह कसमें खा लें कि बीवी के पास ना जाएंगे, उनको 4 महीने की मोहलत है, सिर्फ 4 महीने की मोहलत है। उसके बाद अगर 4 महीने के बाद भी ये जुल्म चलता रहा, अगर अल्लाह तो औरतों को सपोर्ट कर रहा है ना, एक तो उसको छोड़ नहीं रहा है, जुल्म कर रहा है उस पर, तो अल्लाह ताला ने कहा कि 4 महीने की मोहलत है, फ़इन फ़ाउ फ़इन अल्लाह गफूर रहीम, अगर वो बाज आ जाएँ रुजू कर लें तो बेशक खुदा बख्शने वाला मेहरबान है। तो इसमें यह है कि अगर किसी ने कसम खा ली और 4 महीने हो गए तो औरत को इख्तियार है कि कोर्ट में चली जाए, काजी के पास चली जाए और तलाक ले सकती है वो, क्योंकि उसको 4 महीने हो गए अलग,
तो ये इस्लाम ने उसको हक़ दिया है कि इस तरह से शोहर उसको तकलीफ़ नहीं दे सकता, और अगर वो उससे बाज आ जाए, तोबा कर ले और कफ़ारा दे दे, तो फिर वो अपने साथ रहे। इन अल्लाह गफूर रहीम, फिर अल्लाह ने कहा मैं गफूर भी हूँ रहीम भी हूँ। वह इज़ अज़मत तलाक़ फ़ अल्लाह समीउन अलीम, और अगर तलाक का इरादा कर ले तो बेशक खुदा सुनने वाला और जानने वाला है। यहाँ पर समीउन अलीम कहा अल्लाह ने, पहले क्या कहा था गफूर रहीम कहा था, पहले गफूर रहीम कहा था, क्या कहा तो वापस रुजू कर रहा है, अल्लाह ने अपना रहमत के नाम लिए। फिर जब तलाक की बात करी तो अल्लाह ने कहा कि इन अल्लाह समीउन अलीम, एक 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 टोन बदला हुआ बात का। अल्लाह ने हर तरह की इजाज़त दी है, चाहो तो रुजू कर लो, चाहो तो, हालांकि तलाक एक बुरी चीज़ है लेकिन इस्लाम ने उसको अलाउ करा है। एक कैंसर है लेकिन एक अलाउ करा अल्लाह सुब्हान तआला, ताकि ज़िंदगी की गाड़ी चलती रहे। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आज जश्न मौला मुत्तकियान, हमने जो आयतों की तफसीर करी उसमें एक दो बातें कह देता हूँ। उलिल अफ़ा, क्या कहा अल्लाह ने कि माल को खर्च करो जो ज़रूर से ज़्यादा हो। मौला मुत्तकियान के लिए अफ़ा कुछ और ही हुआ करता था कि जब आते थे माल गनीमत लेके, जब घर पे आते थे बीवी सईदा से कहते थे कुछ माल नहीं बचा, ये मौला की शान थी। यस अलूनगा अनिल यतामा कुलिल इस्लाहुल अमुल खैर, तुमसे यतीम के बारे पूछते हैं कह दो कि उनकी हालत की दुरुस्ती बेहतरीन काम है, खैर है। हालत की दुरुस्ती जो मौला मुत्तकियान ने करी थी यतीमों की, जब मौला की शहादत हुई है तो यतीम रोने चिल्लाने लगे थे कि हाय मौला चले गए, रात को जा जा के मौला खाने दिया करते थे, पता थे नहीं थे कि कौन थे ये। जिस तरह की मौला ने इस्लाह करी यतीमों की, किसी ने ना करी उस ज़माने में, और बाद में जिन इमामों ने उनकी पैरवी करी, से मौला की पैरवी करके चले गए। जो मौला मौला तकियान मौला